मुझे लड़कियों की आवाज आ रखी है यहाँ से। लड़की की आवाज? कैसी बातें कर रही हो तुम? मैं काम कर रहा हूँ, निकल यहाँ से मेरे कमरे से। कोई तो है यहाँ पे। अगर वो चुड़ैल भूतनी चिमकांडी मुझे मिल गई ना, मैं उसकी खाल उधेड़ दूंगी। अभी तो वो यहाँ पे नहीं है, पर अगर वो यहाँ होती ना तो मैं। बहुत हो गया तुम्हारा, हर बार का तमाशा है। मेरे कमरे में आके मेरी छानबीन करते हो, शर्म नहीं आती तुम्हें? अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ। तुम्हें हर बार शक लगता है ना कि मेरे यहाँ कमरे में लड़की है लड़की है। अब देखो कहाँ लड़की? नहीं यहाँ लड़की है, नहीं ये लड़की के कपड़े हैं। तुम्हें लगता है किसी और के कपड़े हैं? हर बार का तमाशा लगा रखा तुमने। तुम्हें क्या लगता है इस पर्दे के पीछे लड़की है? ये तुम्हें लड़की दिखती है? इतना शक भी अच्छा नहीं होता।